अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक खटक। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मुश्ताक बर्ड्स एकेडमी। दोस्तों मेरे हाथ में आपको ये नशे की बोतल नजर आ रही है। बिल्कुल ये नशे की बोतल है और इसका नशा जो है ना आपको मालामाल कर देगा। बाकी नशे तो आपको निढाल कर देते हैं, ये नशा आपको मालामाल कर देगा। ये आप लोगों के लिए, अच्छा ये नशा वो वाला नहीं है जो यहाँ चढ़ जाए, ये नशा किसी और जगह चढ़ने वाला है। ये आप लोगों के लिए ब्रीडिंग फार्मूला लाया हूँ। आप लोगों के लिए नहीं, आपके बर्ड्स के लिए ब्रीडिंग फार्मूले में इस्तेमाल होने वाला एक तेल लाया हूँ, जो कि हम तमाम मुसलमान तो बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, क्योंकि कुरान में इसका जिक्र है और अल्लाह ताला ने अपनी किताब में इसका जिक्र फरमाया है। और इसकी अफादियत यूं समझ लें कि मैं समझता हूं कि अल्लाह ताला ने जो फरमाया कि मौत के अलावा हर चीज़ का इलाज है, अगर इंसान उसको उस तक पहुंच सकता है, उसकी तहकीक कर सकता है तो मिल जाएगा। तो मुझे ये यकीन है कि वो तमाम दवाइयाँ, वो तमाम नुस्खे जो होंगे उसमें जैतून का तेल लाजमी मिला होगा। इसको ऑलिव ऑयल भी कहते हैं। इसके बेनिफिट परिंदों में क्या है, पहले ये बात भैया आपको बता देता हूँ मैं। और इससे पहले मैं आपको बताऊं, मैंने पिछली वीडियो जो बनाई थी कॉड लिवर ऑयल की, उसमें मैंने आपको ये बता दिया था कि मुख्तलिफ और भी चीज़ें ब्रीडिंग फार्मूले में यूज़ होती है। तो मैं वक्तन फवक्तन एक एक टॉपिक एक एक वीडियो पे कवर करूंगा ताकि खिचड़ी ना बन जाए। अच्छा, कॉड लिवर ऑयल की वजह से जो है वीडियो पे लोगों ने पूछना शुरू कर दिया था। मैंने उस वीडियो में भी कहा था कि जो बोतल मैंने दिखाई थी उसके पीछे ना पड़े, वो महंगी है, इंसानों के इस्तेमाल में आती है। आप लोगों को बताया था मेडिकल स्टोर जाएं, 100 कैप्सूल का पाउच आता है, 300 के करीब करीब आता है, वो वाला आप ले लें, ठीक है। वो 7 सीज मेरे ख्याल में कहते हैं उनको। बोले कि मछली के तेल की वो गोलियां चाहिए जेली टाइप की, वो आपको दे देंगे। मैंने आपको रेट और काउंट भी बता दिया, इतने में लें। वो जो मैंने दिखाई थी वो महंगी थी, उसे छोड़ दें। अब आते हैं इस तेल की तरफ। देखें इसकी जो फ्रंट साइड है, ये देखें ये। अच्छा पहले बता दूं, ये मोंडियाल है एक्स्ट्रा वर्जन। ये मुझे मेरे सीनियर की तरफ से रिकमेंडेशन थी और मैंने अपने कज़न से मंगाई थी। मुझे इसकी कीमत याद नहीं है, मुझे लग रहा है धुंधला धुंधला सा याद है कि 1500 के करीब की होगी। आप इसे सर्च कर लें। इसकी तस्वीर ये देखें, फ्रंट वाली जो है इस तरफ आ जाएगी और बैक साइड वाली जो इस तरफ आ रही है। आप देखें, सर्च करें, नेट पे भी सर्च करें, इसके बारे में कीमत के बारे में भी सर्च करें और इसमें क्या क्या फायदे थे वो भी सर्च करें। मैं आपको सिर्फ एक आगाही दे रहा हूँ, एक इशारा दे रहा हूँ ताकि आपका ध्यान इस तरफ आ जाए। मैं यहाँ पढ़ के भी, बल्कि आप यहाँ पढ़ें, मैं वैसे ही बताया तो सरसरी से, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी, पढ़ूंगा अटकूंगा, देर हो जाएगी। मैं बताता हूँ इसमें विटामिन ए है, विटामिन डी है, विटामिन के है, विटामिन ई है इसमें, और इसमें कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, प्रोटीन है इसमें। ये समझ लें कि इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करता है। इसमें फायदे पढ़ेंगे तो पढ़ते पढ़ते थक जाएंगे। अब आए थे मुद्दे पे, क्योंकि हम तो शॉर्टकट सुनना चाहते हैं ना। हम शॉर्टकट ये सुनना चाहते हैं कि यार बर्ड्स के लिए किस तरह से मुफीद है। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले देखें, एक बाइंडिंग में हमारी फीमेल मर जाती है, महंगी महंगी फीमेल, अच्छी अच्छी फीमेल मर जाती है। एक बाइंडिंग का मसला खत्म हो जाएगा, वो खुश्की दूर हो जाएगी, ये तर कर देगा। सर्दियां चल रही हैं, सर्दियों में इस्तेमाल कराएं इसको, और नॉर्मल मौसम में इस्तेमाल कराएं। सर्दियों से महफूज रखेगा, परिंदों में हीट होगी, परिंदे गर्म रहेंगे और सर्दियों से होने वाली बीमारियों के खिलाफ खुद ही लड़ते रहेंगे। एक तो सर्दियों का प्रोटेक्शन भी हो गया, ऊपर से उनकी ताकत भी आ गई। इनके पर वगैरह, स्किन वगैरह, बोन्स, इसके मसल्स वगैरह, पट्टे सब कुछ टेटम टेट कर देगा, ये बिल्कुल ओके कर देगा। अच्छा, इसके इस्तेमाल के बारे में भी बताएंगे, तरीका भी बताएंगे। तो अभी मैं बता दूं आपको कि इस्तेमाल नॉर्मल मौसम में करना है। ये गर्म होता है, जो परिंदे हीट पर नहीं आते, यानी ब्रीड की तरफ माइल नहीं होते, तो ये उनको हीट की तरफ माइल करता है। जो अंडे कम देते हैं उनकी काउंट अंडों का बढ़ जाता है। अंडों में जो फर्टिलिटी नहीं आती, डेड नहीं चलाते हैं, उस रेशो को खत्म कर देता है, फर्टिलिटी आ जाती है। बच्चे जल्दी ग्रोथ करते हैं, जल्दी बढ़ते हैं, शाइनी पर होते हैं, अच्छी सामत के होते हैं, वीआईपी तरीके से परवान चढ़ते हैं। और इसका तरीक़ेकार ये है कि मैं किस तरह से दे रहा हूँ, आप अपने सीनियर से पूछें। मैं 10 दिन में एक दफ़ा दाने में मिला देता हूँ और वो दाना खिला देता हूँ। जो मेरे पास ट्रे हैं 4-4, 5-5, 6-6 किलो वाली, उसमें मिला के खिला देता हूँ। उसके बाद नॉर्मल दाना देता हूँ, फिर कुछ दिनों बाद ये देता हूँ। आप अपने सीनियर से मशवरा करें, वरना 10 दिन में एक दफ़ा दे दें, हफ्ते के बाद, यानी एक हफ्ते में एक दफ़ा दे दें। और इसकी क्वांटिटी जो है ना, वो अभी आपको मैं वीडियो बनाते हुए दिखाऊंगा ताकि आपको उसमें मैं एक्सप्लेन भी कर सकूं। तो चलें अब चलते हैं हम इसको बनाने की तरफ। दोस्तों सबसे पहले बोतल चेक करें। मुझे तो बहुत खूबसूरत लगती है इसकी बोतल, बहुत खूबसूरत शेप में। इसको फ्रंट से देख लें। अब इसका ये कैप जो है यहाँ से अनलॉक होता है, इसे ऐसे करेंगे ना आप लेफ़्ट साइड पे, इस तरह से करेंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा, क्योंकि इस पर एक सील्ड सिस्टम दिया हुआ है इन्होंने कैप के साथ, ताकि आपको पता चल सके कि ये अभी तक खुली नहीं है बोतल। उसके बाद ये कवर है इसका, इसको निकालेंगे हम इंशाल्लाह। और आप देखिएगा निकलने के बाद इसका गोल्डन कैप आ जाता है। इस गोल्डन कैप को जिस तरह से सिंपल हम मेडिसिन वगैरह दूसरी सिरप खोलते हैं उस तरह से खोलेंगे, थोड़ा सा हार्ड होता है। और उसके बाद इसके नीचे प्लास्टिक की एक यूँ समझ लें ड्रॉपर टाइप की एक चीज़ होती है सिक्योरिटी के लिए, ताकि एक साथ जो है वो ड्रॉप ना हो जाए, ऑयल यानी एक साथ ना निकल जाए। ये बूंद बूंद निकलता है, जैसे अभी आप देखेंगे, ये देखें, ये इस तरह से ड्रॉपिंग होती है। और इसको जो है, मेरे पास जो दाना पड़ा हुआ है ये काफ़ी ज़्यादा तादाद में है, तो इसीलिए मेरे वाले जो ये चमचे हैं ये नहीं देख लेना कि कितने डालें कितने नहीं डालें, मैं आपको उस हवाले से बताऊंगा। चूँकि देखें मेरे पास दाना जो है 8 किलो 10 किलो के करीब का होता है। और फिर प्लस ये है
कि मैं देख लेता हूँ कि यार दाने में अगर ऑयल ज़्यादा मिला हुआ मुझे लगता है तो मैं उसमें खुशक दाना और मिक्स कर लेता हूँ। इसीलिए ये वीडियो बना के आपको ये दिखाना है कि इस तरह से मिक्स करते हैं। आपको क्वांटिटी में बताता हूँ, वैसे आप अपने सीनियर से पूछ लेना। मैं आपको बताता हूँ कि 2 किलो दाने में अगर एक ये बड़ा वाला चम्मच डाल देंगे तो ये मेरे हिसाब से बेहतर होगा। और हफ्ते में एक दिन या 2 हफ्ते में एक दिन, इस तरह से हफ्ते में चलें एक दिन दे दें, जो मौसम चल रहा है हफ्ते में एक दफ़ा दे दिया करें। अच्छा, अब दाना जो है अभी हम आगे मिक्स भी करेंगे। और मैं आपको ये बता रहा था कि इसमें मैंने ज़्यादा चमचे इसलिए डालें, अभी आप देख रहे हैं कि मैं दाना मिलाने भी लग गया हूँ। मैं आपको बताऊँ ज़्यादा चमचे मैंने इसलिए डालें कि मेरे पास ज़्यादा दाना होता है, क्योंकि मुझे ज़्यादा डालना होता है। शेड है, जावा में भी दूंगा, म्यूटेशन में भी दूंगा, कॉमन फिंच में भी दूंगा। अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि आपने जो मिकदार डाली है ऑयल की वो सही है या नहीं। बड़ा इजी सा फार्मूला है। देखें, जब आप दाने में डालेंगे सबसे पहले आपने कम मिकदार डालनी है, फिर दाने को मिक्स करना है। अब जब दाने को आप मिक्स करते हैं, जैसे मैं मिक्स कर रहा हूँ, इस तरह से मिक्स करने से आपको एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको फील हो जाएगा कि दाना ज़ेरा ज़ेरा ज़र्रा ज़र्रा अलग अलग हो चुका है, जिस तरह कंगनी होती है। क्योंकि जब इनिशियली आप डालते हैं ना ऑयल, तो वो ना गिट्ठे बन जाते हैं। आपने उन गिट्ठों को तोड़ना है और उस ऑयल को हर एक दाने तक लेके जाना है। अगर आपको दाना गिट्ठे गिट्ठे, देखें अभी भी गिट्ठे गिट्ठे जुड़े जुड़े लग रहे हैं ना आपको, अगर आपको दाना जुड़ा जुड़ा लगे उस वक्त तक आपने और उसमें दाना मिला देना है। सही है। अगर आप कम ऑयल डाल रहे हैं तो फिर हल्का हल्का ऑयल बढ़ाएं। अगर आपसे ऑयल ज़्यादा डल भी गया है तो आपने उसमें मज़ीद खुशक दाना डाल देना है और फिर उसी दाने के साथ उसको मिक्स करना है, नीचे ऊपर इधर उधर अल्टी पल्टी करते रहना है। जब आपको लगे कि हर दाना दूसरे दाने से जुदा जुदा हो चुका है तो समझ लें कि आपकी क्वांटिटी दाने की और ऑयल का काउंट बिल्कुल बराबर आ गया है, मैच आ गया है, ना ज़्यादा है ना कम है। तो होप कि आपको समझ आ गया होगा, इसी तरह से करिएगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आजकल फ्री में हो रहा है, मेरी वीडियो में तो बिल्कुल फ्री में सब्सक्राइब हो रहा है। नीचे लिखा हुआ है ना सब्सक्राइब, इंग्लिश में लिखा हुआ है इस वीडियो के नीचे, उसे सब्सक्राइब कर दें। यानी एक दफ़ा उसको दबा दें, वो सब्सक्राइब हो जाएगा। घंटी बनी आएगी, घंटी को भी दबा देंगे तो हर वीडियो ना टलंग टलंग करके बजने लगेगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलेंगे नए टॉपिक नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।